We were discussing about the features for the cloning vectors, the features that the cloning vector should have, right? So the features which a good cloning vector should have, already we have discussed about the two of the features, that is, it should have an ORI, that is a origin of replication. Second feature which we have discussed, that was, it should have the selectable markers. For example, the antibiotic resistive genes, they do provide us the selectable markers, because of the presence of which we can differentiate between the transformants from the non-transformants. So selectable markers jo use hote hain, these are the specialized genes jo use hote hain, that which help us to differentiate between the transformant from a non-transformant. Ab ye transformant kya hai, theek hai, ye maine kal samjha diya tha waise, but still again listen, because we are going to use this term again. Transformants ko non-transformants se alag karna hai. Transformants kaun se hain? Cells, ye wo wale cells hain jinke andar hum apna extra plasmid jo hai wo dal chuke hain, theek hai. अब वो प्लाज्मिड का डीएनए जो एक्स्ट्रा पेयर ऑफ जीन है, जीन ऑफ इंटरेस्ट है, वो कहाँ गई है, वो रिकम्बाइन हो गई है कि नहीं हुई है, वो बात की बात है. लेकिन जिन सेल्स के अंदर, क्योंकि हमने क्या करना है, हमने कल्चर लगाना है जिसके अंदर हमारे होस्ट सेल्स होंगे, प्लस साथ में होगा फॉरन डीएनए या प्लाज्मिड के थ्रू जो फॉरन डीएनए भेजा जा रहा है. जब ये हमने कल्चर लगाया तो ये इनकॉर्पोरेट हो जाएंगे, कुछ सेल्स में हो पाएंगे, कुछ में नहीं, ठीक है. तो जिनमें वो ट्रांसफॉर्मेशन हो गई उनको हम कहते हैं, यानी ट्रांसफॉर्मेशन मतलब जिनके अंदर ये प्लाज्मिड एंटर हो चुका है उनको हम कहेंगे ट्रांसफॉर्मेंट्स, और जिनके अंदर नहीं एंटर हुआ अभी तक उनको हम कहेंगे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स. तो हमारी सिलेक्टेबल मार्कर्स हैं कुछ ऐसी जीन्स, स्पेशल जीन्स, जैसे प्लाज्मिड के ऊपर होती है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन्स, तो वो वाली जीन्स एक्ट करती हैं एज सिलेक्टेबल मार्कर्स टू डिफ्रेंशिएट बिटवीन द ट्रांसफॉर्मेंट्स फ्रॉम द नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स. ओके, देन फर्दर द थर्ड फीचर वॉज दैट ऑफ द cloning sites that we started discussing yesterday in the last lecture. So cloning sites, this is every good vector, every good cloning vector should have a single, preferably a single cloning site. Why so? That is because, agar simply saying, say this is a plasmid, okay, if it has multiple cloning sites, say yahan yahan pe iske paas alag alag cloning sites hain, तो क्या हो रहा है, ये सारा का सारा जो डीएनए इसका वेक्टर का अपना डीएनए था, इट हैज बीन फ्रेगमेंटेड इनटू सेवरल ऑफ द फ्रेगमेंट्स, बड़े बड़े छोटे छोटे से फ्रेगमेंट्स, कितने सारे फ्रेगमेंट्स आ जाएंगे, इनको असेंबल करना और मुश्किल हो जाएगा, और उसके अंदर जीन ऑफ इंटरेस्ट गया नहीं गया, ये सारा आइडेंटिफाई करना और भी ज्यादा कम्प्लेक्स प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है. सो इट इज ऑलवेज बेटर दैट अ क्लोनिंग वेक्टर शुड हैव ओनली वन क्लोनिंग साइट फ्रॉम वेयर देयर कैन बी द इंसर्शन ऑफ द gene is possibly made, ठीक है. Yesterday we also talked about a cloning site, that for the BAMH1, ठीक है, BAMH1 के लिए हमने बात करी थी. But before that you draw the structure of a plasmid which is PBR322, ठीक है, that is PBR322. So हम पहले plasmid का structure बना लेते हैं, and then we will correlate it with the action into its special sites, that is the resistive genes. Okay, so this is having a circular DNA, the plasmid that has a circular DNA itself, it is an extra chromosomal material. Okay, this is an extra chromosomal material, it has a circular DNA. So circular, isko aap circular bana sakte hain exactly with the help of compass, you have to make it. Okay, this is, I am using the rough hand sketch, but in your exams this diagram has also been several time asked. Okay, bahut bari pucha hai, to ye diagram acche se isko apne yaad karna hai. This is for PBR322 plasmid, this is a plasmid whose structure we are making, that is PBR322. This has one of the sites as ORI, that is origin of replication, ORI site from where it is going to replicate. Another just near to it, it has a site of recognition for the proteins which are going to help in the replication. Okay, so that is the ROP site, ROP, ROP. Okay, the same way this also has some of the sites for the resistive genes, that for the antibiotic resistance.
So this is a resistive gene for ampicillin resistance. AMP ऊपर R लिख देना है इसमें, right? Then another resistive gene which is present is the tetracycline resistive gene. So this is TET R, tetracycline resistive, right? Yeah. Within this TET R, there is a site of action or the recognition. You can say that for the enzyme BAMH1. Also, the enzyme that is SAL1. BAMH1 that has a specific recognition site between this gene. ठीक है, this is the whole gene. ये जो हमने boundaries बनाई है ना, यहाँ से यहाँ तक ये जो boundary बनाई है, that represents a gene which is showing the resistance to tetracycline. ठीक है, उन्हीं के बीच में इनकी भी recognition sites आती हैं, genes जो ये sorry enzymes जो हैं, ये identify करेंगे अपने सीक्वेंस को और वो सीक्वेंस यहीं पे लाई करता है. ठीक है, अगर आप BAMH1 का इंट्रोडक्शन करते हो इसके कल्चर में, तो इट इज गोइंग टू कट द डीएनए फ्रॉम दिस साइट. ठीक है, एंड अ न्यू इंसर्शन विल बी मेड ऑन दिस साइट, दैट इज विद इन द टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टिव जीन. ठीक है, राइट, हियर इन दिस इज शोइंग द एक्शन ऑफ टू ऑफ द एंजाइम्स दैट इज, अब इसमें क्या है, डिफरेंट साइट्स हैं, रिकॉग्निशन साइट्स हैं जो आपको मार्क करनी है. दिस इज इन द मिडल ऑफ दिस अपर चैम्बर ऑफ द जीन, देयर इज द एक्शन ऑफ HIND3 एंड अलोंग विद दिस देयर इज एन एक्शन ऑफ CLAVAN. ठीक है, आप इसमें मैं अरेंज कर देती हूँ इसको. दिस इज द थर्ड विच आई एम डिस्कसिंग ओवर हियर, दैट इज ऑफ क्लोनिंग साइट्स, राइट. Okay, so this is having the action of HIND3 and CLAVAN. These are the restriction endonucleases. Along with this, it also has the action of EcoR1 at the same gene. EcoR1, ठीक है? EcoR1 का name derivation भी हम लोगों ने किया हुआ है. ठीक है, name derivation. How it is derived? That is from Escherichia coli. R1, ठीक है. Within the ampicillin resistance gene, there are still two of the sites. One is for PVU1 and another is for PST1. ठीक है, these are the recognition sites. ये अलग अलग enzymes की recognition sites हैं जो आपको याद करनी है. ठीक है, even rope में PVU2 present होता है. That is action for PVU2. This is U. PVU, ठीक है, फॉर द रोप जीन के अंदर देयर इज अ रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस व्हिच इज गोइंग टू वर्क इज PVU2. PVU1 इन एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस एंड इन रोप इट इज PVU2. ओके, सो दिस इज व्हाट, दिस इज द स्ट्रक्चर दैट व्हिच इज ऑफ द प्लाज्मिड PBR322. नाउ हियर यू कैन सी दैट वी आर लिमिटिंग दीज टू, ये मैं थोड़ी सी डार्क बाउंड्रीज के साथ आपको शो कर रही हूँ, और प्लस ये सारा का सारा क्या है, दिस इज अ टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन. ठीक है, दिस पोर्शन व्हिच आई हैव शेडेड, दिस इज अ जीन व्हिच कोड्स फॉर टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टिविटी एंड दिस इज अ सेक्शन दैट व्हिच कोड्स फॉर द एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस. डन, क्लियर. ये एम्पिसिलिन रेजिस्टिविटी का जीन है और ये resistivity to tetracycline. Both are what? These are the antibiotics. Now actually what happens naturally, what is happening naturally is, agar simply saying, abhi tak maine isme koi bhi RNA technology nahi lagaya, recombinants nahi kiya, abhi tak ye simple plasmid hai ek hamare bacterial cell ke andar. Then one bacterial cell has its own genome, its own chromosomal material, plus it has its extra chromosomal material in the form of the प्लाज्मिड. ओके, अगर मैं इसको एक एंटीबायोटिक, क्योंकि अब ये जो प्लाज्मिड इस बैक्टीरिया के अंदर है उसके अंदर हमने दो जीन्स मार्क करी हैं रेजिस्टिविटी की, एक है एम्पिसिलिन को रेजिस्टेंस, एक है टेट्रासाइक्लिन को रेजिस्टेंस. ठीक है, हमने इसको इसी बैक्टीरिया को कल्चर लगाया जिसके अंदर हमने एंटीबायोटिक डाल दिया एम्पिसिलिन.
ठीक है, एम्पीसिलिन नाम का एंटीबायोटिक हमने ऐड कर दिया उस कल्चर मीडियम के अंदर और बैक्टीरियाज को ग्रो करने को अलाउ किया। ठीक है, एंटीबायोटिक्स आर अगेंस्ट द ग्रोथ ऑफ द बैक्टीरियाज, दे आर अगेंस्ट, दे विल बी किलिंग दोज बैक्टीरियाज इफ दे डू नॉट हैव दिस जीन दैट इज ऑफ रेजिस्टिबिलिटी। अब यहाँ है क्या, ये एम्पीसिलिन के रेजिस्टेंस का जीन है। रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि उसका एक्शन नहीं होगा, उस एंटीबायोटिक का एक्शन इस बैक्टीरिया पे नहीं होगा। इट इज रेजिस्टिव, इट इज नॉट ससेप्टेबल, इट इज रेजिस्टिव। ठीक है, तो ऐसे में ये एम्पीसिलिन कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगी इस बैक्टीरिया का और ये बैक्टीरिया अपनी ग्रोथ देता रहे। ऐसे ही अगर हम इसको टेट्रासाइक्लिन रिच मीडियम के ऊपर करें तो वहां पे भी अपनी ग्रोथ देगा, क्योंकि तभी तक के लिए ये क्या है, ये रेजिस्टिव। ठीक है, अभी तक इसका एक्शन क्या आ रहा था, इट इज रेजिस्टेंट टू टेट्रासाइक्लिन एंड इट कैन ग्रो, इट कैन मेक द मोर कॉलोनीज ऑन द टेट्रासाइक्लिन कल्चर, डन। ठीक है, अब हमने क्या किया, क्योंकि इट इज एक्टिंग एज अ क्लोनिंग साइट ऑल्सो, व्हेन आई इंट्रोड्यूस्ड बैम एच वन टू दिस इट मेड एन इंसिजन ओवर हियर, यहाँ पे बीच में इसके इंसिजन हो गया, ये बीच में एक इंसिजन कट आ गया। ठीक है, जीन का नेचर चेंज हो गया, कट आ गया। अगर तो ये खुद में वापस रिकम्बाइन कर जाता तो जीन वही था, लेकिन क्या हुआ, बिकॉज ऑफ दिस बैम एच वन इट मेड अ कट ओवर हियर, इट बेसिकली शोड इट्स एक्शन, क्योंकि ये रिकॉम्बिनेंट ये क्या है, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो है, इट इज गोइंग टू क्रिएट द ओन एक्शन, दैट इज इट इज गोइंग टू कट एट अ स्पेसिफिक साइट, और साइट कहाँ थी बैम एच वन की, विद इन द जीन। ठीक है, अब जब यहाँ पे इसका कट लग गया, ये बीच में से क्लियर ऑफ हो गया, जीन टूट गया। ठीक है, और जो हमारा वेक्टर का काम क्या होता है, फॉरन डीएनए मटीरियल को लेके जाने का, और हमने यहाँ पे एड ऑन करवा दिया एक एक्स्ट्रा फॉरन डीएनए, ये बीच में सारे मैंने लगा दिया, एक एक्स्ट्रा फॉरन डीएनए, एक्स्ट्रा सेगमेंट ऑफ द डीएनए मैंने इसके बीच में इंट्रोड्यूस करवा दिया। नाउ डज दिस नेचर ऑफ द सेम जीन, डज दिस नेचर ऑफ द टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टिव जीन रिमेन्स द सेम, नो। ठीक है, जो इस जीन का काम था टू शो रेजिस्टिविटी टू टेट्रासाइक्लिन, अब उसका काम खत्म हो गया, मतलब उसका फंक्शन ही खत्म हो गया। दिस इज वॉट वी कॉल इट एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन, इंसर्शन होने की वजह से जो जीन था वो इनएक्टिवेट हो गया, एंड द प्रोसेस इज कॉल्ड एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। अब ऐसे में एक और चीज हुई है कि जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट था, ये जिसको हमने आइसोलेट करके आइडेंटिफाई किया आफ्टर द फ्रेगमेंटेशन एंड आइसोलेशन फ्रॉम द जेली इलेक्ट्रोफोरेसिस, ठीक है, उससे हमने इसको अलग किया। अब वो हमारे प्लाज्मिड के अंदर इनकॉर्पोरेट हो चुका है ना, द जीन ऑफ इंटरेस्ट, बिकॉज वी कांट सी दीज थिंग्स, राइट, वी हैव टू जस्ट लोकेट इट वेदर इट हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड इनटू द प्लाज्मिड और नॉट येट, है ना। तो व्हेन द जीन ऑफ इंटरेस्ट इज देयर विद इन द जीन, विद इन द प्लाज्मिड स्ट्रक्चर, दिस शोज द फीचर ऑफ इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। अब जब भी आप साइमल्टेनियस प्लेटिंग करेंगे, प्लेटिंग मतलब आपने क्या किया, दो अलग अलग कल्चर प्लेट्स लगाए और उसमें आपने एम्पीसिलिन में भी ये वाले सारे सेल्स जितने आपने एक्सपेरिमेंटली यूज किए उन सारे सेल्स को आपने एम्पीसिलिन प्लेट में भी डाल दिया और टेट्रासाइक्लिन प्लेट में भी डाल दिया, ठीक है, कल्चर मीडियम में डाल दिया। अब क्या होगा, एम्पीसिलिन में क्योंकि उसकी रेजिस्टिविटी तो चल रही है, वो बैक्टीरियाज ग्रो होंगे, लेकिन टेट्रासाइक्लिन में वो वाले बैक्टीरियाज जहाँ पे ये क्या कहते हैं रिकॉम्बिनेशन हो चुका है वो किल हो जाएंगे, है ना, क्योंकि एक्शन हो जाएगा टेट्रासाइक्लिन का उन सारे सेल्स में, क्योंकि वो रेजिस्टिविटी नहीं शो कर रहे, लेकिन जो नॉन रिकॉम्बिनेंट्स हैं वो दोनों प्लेट्स में ग्रो करेंगे, वो टेट्रासाइक्लिन में भी ग्रो करेंगे, वो एम्पीसिलिन में भी ग्रो करेंगे। तो कैन वी डिफ्रेंशिएट बिकॉज ऑफ दिस फिनोमेना ऑफ इंसर्शनल इनएक्टिवेशन बिटवीन द रिकॉम्बिनेंट्स एंड द नॉन रिकॉम्बिनेंट्स, यस। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ, दिस फिनोमिना हैज हेल्प्ड अस टू differentiate between the recombinants from the non-recombinants. अब यहाँ पे एक और टर्म आ गया है recombinants का। Transformants दो तरह के हो सकते हैं, transformants वो जिनके अंदर हमारा प्लाज्मेट चला गया, recombinant वो जिनके अंदर हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट उस प्लाज्मेट के अंदर चला गया कि नहीं। ठीक है, हमने ये दो चीजें पढ़ी, ट्रांसफॉर्मेंट वो वाला सेल, बैक्टीरियल सेल जिसके अंदर प्लाज्मेट जा चुका है, अगर चला गया है क्या वो हमारी स्पेशल साइट पे गया है कि कहीं और गया, ठीक है, जहां हम जाते थे वहीं पे, जैसे हमने बैम एच वन का ट्रीटमेंट किया तो क्या ये यहीं पे आके लगा या कहीं और जाके चिपक गया, ठीक है, जीन ऑफ इंटरेस्ट। तो अगर यहीं पे आके लगा है तो इट इज अ रिकॉम्बिनेंट,
अगर नहीं इसके अंदर प्लाज्मिड के अंदर नहीं इंट्रोड्यूस हो पाया या कहीं और किसी साइट के ऊपर जाके लगा है एंड इट इज नॉट गिविंग एनी एक्शन ऑफ दिस इंसर्शन इन एक्टिवेशन देन इट इज कंसिडर्ड टू बी अ नॉन रिकॉम्बिनेंट. ठीक है, क्लियर हुआ दोनों चीजें, ट्रांसफॉर्मेंट रिकॉम्बिनेंट्स डन. अब इससे हमने क्या किया, रिकॉम्बिनेंट्स को और नॉन रिकॉम्बिनेंट्स को हमने अलग कर दिए. ठीक है, वी कुड आइडेंटिफाई देम सेपरेटली बट दिस इज अगेन अ वेरी यू कैन से नॉट एन अप्रोप्रिएट मेजर बाय विच वी कैन डिफरेंशिएट बिकॉज इन द टेट्रासाइक्लिन प्लेट्स दे आर बीइंग किल्ड, वो सेल्स ही खत्म हो रहे हैं. तो उसके लिए इंसर्शन इनएक्टिवेशन का जो फिनोमिना यहाँ पे पढ़ा गया वो आगे यूज किया गया एंड एक एक्स्ट्रा एक स्पेशल मटेरियल दैट इज बीटा ग्लैक्टोसाइडेज इस एंजाइम की प्लेटिंग के साथ अब चेक किया गया कि यहाँ पे इंसर्शन होती है कि नहीं. ठीक है, ग्लैक्टोसाइडेज अगर इस एंजाइम के अंदर, दिस इज एक्चुअली अ क्रोमोजेनिक सब्सटेंस, इट प्रोवाइड्स ब्लू कलर्ड कॉलोनीज. ठीक है, अगर जो बैक्टीरियल सेल्स हैं इसके साथ कोड हो जाते हैं, इसका इफेक्ट आता है तो ब्लू कलर की कॉलोनीज बनती हैं, और अगर नहीं आएगा मतलब इसकी ही नेचर चेंज हो गई तो वो क्या है, ब्लू कलर कॉलोनीज नहीं देगा. ठीक है, तो यही वाला फिनोमिना, यही वाला कंसेप्ट इसके ऊपर लगाया गया. अब जो बैक्टीरियल सेल्स बीटा गैलेक्टोसाइडेज की इंसर्शन करके इसको इनएक्टिवेट कर देंगे वो ब्लू कलर्ड कॉलोनीज नहीं देंगे. कॉलोनीज आ गई अलग अलग तरह की, कुछ ब्लू कलर की कुछ नहीं. जो ब्लू कलर की हैं मतलब वो नॉन रिकॉम्बिनेंट्स हैं, और जिन्होंने इंसर्शन इनएक्टिवेशन दे दिया, रिकॉम्बिनेशन कर दिए हैं, इंसर्शन इनएक्टिवेशन दे दिया, उन्होंने ब्लू कलर की कॉलोनीज नहीं बनाई, सो देवर द रिकॉम्बिनेंट्स विच डू नॉट प्रोड्यूस द ब्लू कलर्ड कॉलोनीज वर द रिकॉम्बिनेंट्स विद दिस सब्सटेंस बट विच कुड प्रोड्यूस देवर द नॉन रिकॉम्बिनेंट्स. ठीक है, तो जो इस सब्सटेंस के साथ ब्लू कलर्ड कॉलोनीज दे पाते हैं, ठीक है, इट वॉज आइडेंटिफाइड कि जो ब्लू कलर की कॉलोनीज बना पाएंगे दे आर आइडेंटिफाइड एज नॉन रिकॉम्बिनेंट्स एंड द वंस विच कुड नॉट गिव एनी ब्लू कलर कॉलोनीज, नो ब्लू कलर्ड कॉलोनीज, दे वर कंसिडर्ड टू बी द रिकॉम्बिनेंट्स. ठीक है, using the other enzyme that is beta galactosidase which is acting as a chromogenic substance providing the coloration to the colonies. Done. So this is about the cloning site. Okay, now the fourth feature for the cloning vector is which is the vectors which are acting as useful in the plants and animals. Theek hai, vectors jo ki plants aur animal cells ke beech mein unhone kya hai, kuch एक्स्ट्रा क्लोनिंग जीन्स ऐड करी हैं, प्लांट्स और एनिमल्स को यूजफुलनेस प्रोवाइड किया है. तो वेक्टर्स प्रोवाइडिंग द क्लोनिंग जीन्स, वेक्टर्स प्रोवाइडिंग द क्लोनिंग जीन्स. ठीक है, सो वेक्टर्स दे गिव द क्लोनिंग जीन्स, या सिंपल लिखो वेक्टर्स एज क्लोनिंग जीन्स. ठीक है, एज क्लोनिंग जीन्स फॉर प्लांट्स एंड एनिमल्स. ठीक है, vectors as cloning genes for plants and animals. Vectors are actually adding the genes to the plants and animals. Okay, right, so this is the next feature. Okay, ab isme condition kya tha, there was an example of a pathogen that is agrobacterium tumefaciens. This used to create the डीएनए. एक्चुअली ये एक प्रोसीजर चेक किया गया, ये पूरा एक यू कैन से स्टडी करी गई फ्रॉम द स्पीशीज ऑफ एग्रोबैक्टीरियम टूमीफेशियंस. ठीक है, दिस वाज अ मेंबर, दिस वाज अ बैक्टीरियल मेंबर. अब इसका एक कंसेप्ट क्या था, ये एक पैथोजन था प्लांट्स के लिए. ठीक है, ये क्या करता था, प्लांट सेल्स के अंदर एक अपना एक डीएनए इंसर्ट करता है. उस डीएनए के इंसर्ट करने से मतलब अपने ही जेनेटिक मटीरियल का पार्ट उसमें इंसर्ट किया जाता है, प्लाज्मिड इंसर्ट किया जाता है. तो वो जो प्लाज्मिड उसके अंदर डाला जा रहा है दैट इज अ टीआई प्लाज्मिड. ठीक है, ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड, दैट व्हिच इज इंट्रोड्यूस्ड इज अ टीआई प्लाज्मिड, ट्यूमर इंड्यूसिंग. नाउ दिस बैक्टीरिया एक्चुअल ओरिजिनल सेंस में क्या करता था, जब ये अपनी मशीनरी को यूज करता है और एक पार्ट ऑफ डीएनए जो है इंसर्ट कर रहा है इन टू द प्लांट सेल्स, इट वॉज नोटिस्ड कि ये अंदर जाके अपने जो उसके हेल्दी सेल्स हैं, प्लांट के अपने जो सेल्स हैं, हेल्दी सेल्स हैं, नॉर्मल सेल्स हैं, उनके अंदर ट्यूमरस कंडीशंस डेवलप कर देता है. फिर उन सेल्स में से वो वाले केमिकल्स रिलीज हो रहे हैं या करवाए जाते हैं दैट इज विच आर रिक्वायर्ड बाय द पैथोजन इटसेल्फ.
जो इस पैथोजन को चाहिए हैं वो वापस अपने लिए, उस पैथोजन को अपने लिए जो केमिकल्स चाहिए वो वहां से उन ट्यूमरस सेल्स में से ऑब्टेन होते हैं। ठीक है, ये तो नॉर्मल काम कर रहा था। अब लोगों ने क्या किया, उन्होंने इन वेक्टर्स को एज क्लोनिंग जीन्स, फॉर क्लोनिंग जीन्स, फॉर जीन्स क्लोनिंग के लिए इन्होंने यूज किया। ठीक है, फॉर द प्लांट्स, इन द प्लांट्स और एनिमल्स इन्होंने यूज किया वेक्टर्स को। ठीक है, मशीन वही है, ऑर्गेनिज्म वही है, बस अब किया क्या, इसका प्लाज्मिड चेंज कर दिया। अब पहले ये जो ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड था, अब ये इसके अंदर वेरिएशंस लाके अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट जो है उसमें डाल दिया जाता है। ट्यूमर इंड्यूसिंग जीन को निकाल दिया, ठीक है, यहाँ उसके अंदर इनएक्टिवेशन करवा दिया। अब वहां पे ट्यूमर इंड्यूसिंग की बजाय अपना कोई नवा करेक्टर डाल दिया, काम फिर भी वो वही कर रहा है। अब ये फिर से एक पैथोजन ही है, कंसिडर तो पैथोजन ही है, जाएगा वैसे ही प्लांटे को, अपने प्लांट मेंबर्स जो भी हैं उनको जाके इन्फेक्ट करेगा, वहां पे जाके वैसे ही अपनी जेनेटिक मटेरियल पास ऑन करेगा। लेकिन पास ऑन में नाउ इट इज नो फर्दर मोर इंड्यूसिंग द ट्यूमर, मतलब आगे अब ये फर्दर इंड्यूस नहीं कर रहा है ट्यूमर को, रादर इट इज सर्विंग द मैन काइंड, रादर इट इज प्रोवाइडिंग द गुड फीचर्स इन साइड द प्लांटे मेंबर्स। ठीक है, दैट इज फॉर एग्रोबैक्टीरियम टू म्यूटेशंस। सिमिलर इज फॉर द रेट्रोवायरसेस दैट इफेक्ट्स द एनिमल्स। रेट्रोवायरसेस भी क्या कहते हैं, अनदर एग्जाम्पल, दैट विच कॉजेस अ कैंसरस कंडीशन विद इन द एनिमल्स, एनिमल्स में कैंसरस कंडीशंस लाते हैं, है ना। तो अब इनकी नेचर को भी चेंज कर दिया गया, इनके अंदर भी स्पेशल जीन्स जो हमें इंट्रोड्यूस किए गए, दे आर यूजिंग देयर ओन मशीनरीज, दीज वेक्टर्स, ये जो वेक्टर्स यूज किए हैं हमने, ये अपनी ही मशीनरीज यूज कर रहे हैं, वैसा ही काम कर रहे हैं, लेकिन प्रोवाइडेड वो हमारे को हार्मफुल प्रोडक्ट देने के बजाय अब यूजफुल प्रोडक्ट लेके जा रहे हैं हमारे लिए। ठीक है, हम इनको डिसआर्म्ड पैथोजेंस भी कहते हैं। डिसआर्म्ड मतलब आर्म्ड क्या होती है, वेपन्स। ठीक है, वेपन्स क्या थी इनकी, इनकी अपनी जीन्स, है ना, जो एक हार्म क्रिएट करती थी ऑर्गेनिजम्स के अंदर जाके, अब इनको डिसआर्म कर दिया, मतलब इनके हथियार छीन लिए। ठीक है, वो जो जीन्स इनके हथियार की तरह काम करती थी, अंदर जाके डिफेक्ट देती थी, अब वो डिफेक्ट नहीं क्रिएट कर रही है, दे आर एक्चुअली हेल्पिंग अस। ठीक है, सो दीज आर ऑल्सो ट्रीटेड एज द डिसआर्म्ड पैथोजेंस। ओके, इज दिस क्लियर? सो दीज आर द वेरी इंपॉर्टेंट फीचर्स ऑफ द क्लोनिंग वेक्टर्स। एनी डाउट टू एनीवन? डिफरेंशिएटिंग बिटवीन रिकॉम्बिनेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट, ट्रांसफॉर्मेंट एंड नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, इज इट ऑल क्लियर? नेक्स्ट इज अबाउट टू मेक द रिकॉम्बिनेंट डीएनए के लिए हमें क्या करना है, सेल्स को कॉम्पिटेंट करना है, उसके लिए देर आर सेवरल टेक्निक्स विच विल बी कंसिडरिंग इन द नेक्स्ट पीरियड। If you have any question, any doubt, you can ask me, please.